वेलकम बैक टू माय चैनल लर्न विद काव्या। तो आज की वीडियो में मैं आपको एक अनबॉक्सिंग वीडियो दिखाऊंगी। फ्रेंड्स, फर्स्ट में ये डॉल हाउस से देख सकते हो इसकी। तो अभी हम आपको उसको अनबॉक्स करके बताते हैं। तो ये है हमारी डॉल। अभी इसके साथ एक कंघी भी है, तो फटाफट से निकाल देते हैं इसका। हमारी बहुत प्यारी सी डॉल है। इसके साथ साथ एक कंघी भी दिया गया है इसके कॉम्ब करने के लिए। तो गाइस, मम्मी फिर से। तो फ्रेंड्स, ये नेक्स्ट है गर्ल, इसको पिंग पोंग गन कहते हैं। तो चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो अभी हम इसको निकालते हैं। ऐसे होती है। तो ये इसको क्या है, आपको यहाँ से निकल जाएगी। तो एंड गाइस, ये है मेरे भाई के लिए। तो मैं इसको अनबॉक्सिंग करूँगी। इसमें ये कुछ कार्टून्स भी है जो मेरा भाई को बहुत पसंद है। तो अभी हम इसकी बॉल निकालेंगे। अरे बॉल ही तो, इसके साथ साथ ये बॉल है येलो कलर की। आप गाइस, तो गाइस, कैसा लगा आपको मेरा अनबॉक्सिंग वीडियो? अगर अच्छा लगा तो इस चैनल पर लाइक एंड सब्सक्राइब और वीडियो को फॉलो करना। और प्लीज़ मेरी वीडियो सब लोग लाल कलर का बटन इसको शेयर करके मेरे बहुत सारे वीडियो